नमस्कार साथियों, आज हम बच्चों की छाती में बलगम जमना, सर्दी जुकाम जैसी बीमारियों के बारे में चर्चा करेंगे। अगर दोस्तों चैनल पे पहली बार आए हो तो चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दीजिए। आइए साथियों, बच्चों के बलगम जमने के लक्षण के बारे में जानते हैं। छींक आना, छाती में घरघराहट, सांस लेने में दिक्कत होना, नाक बहना, बुखार आना इत्यादि। इनके घरेलू उपचार के बारे में अगर बात करें तो 1 चम्मच अदरक का रस और आधा चम्मच शहद हनी लेने से, इसको शाम को सोते वक्त पिलाने से खांसी जुकाम जैसी बीमारी को काफ़ी हद तक आराम मिल सकता है। जय हिंद साथियों।